आज मैं आपको एक ऐसे व्यक्ति की बायोग्राफी बताने वाला हूं जिसने अपनी लाइफ में क्रिएटिविटी की हदें पार कर दी है। अगर आपने अक्षय कुमार की कुवैत हमले पर एयरलिफ्ट पिक्चर देखी है तो इस शख्स की जिंदगी भी कुछ वैसी ही है जैसी अक्षय कुमार की थी। देखिए, आप इंश्योरेंस इंडस्ट्री में होंगे तो आप बैंक एश्योरेंस चैनल के बारे में बहुत अच्छे से जानते होंगे। आज जो पूरी दुनिया में बैंक एश्योरेंस का चैनल इतना बड़ा हो चुका है, क्या आपको पता है ये आइडिया किसका था? ये आइडिया इसी शख्स का है जिनके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। इनका नाम मिस्टर सतीश शर्मा है। यूं तो ये भारतीय है, लेकिन इनका जन्म कुवैत में सन 1952 में हुआ था। इनकी शुरुआती पढ़ाई, सतीश शर्मा जी की शुरुआती पढ़ाई तो कुवैत में हुई, लेकिन फिर किन्हीं कारणों से सतीश शर्मा जी को इंडिया में आके अपनी पढ़ाई करनी पड़ी। अपनी बुआ के पास में रहे ये, बुआ ने इन्हें हॉस्टल में डाला। इन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई, ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई इन्होंने हॉस्टल में की। जब इन्होंने अपने बीएससी की पढ़ाई ख़त्म की तो ये कुवैत चले गए। अपने पिताजी के रेफरेंस से इन्हें एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी में एज अ टाइपराइटर काम मिल गया। करीबन 2 साल इन्होंने इस कंपनी में काम किया और उसके बाद इन्होंने अपनी कंपनी को चेंज कर दिया और ये दूसरी जनरल इंश्योरेंस कंपनी में एज अ सुपरवाइज़र इनको काम मिल गया। मर्चेंट सुपरवाइज़र इन्हें दूसरी जनरल इंश्योरेंस कंपनी में एज अ मर्चेंट सुपरवाइज़र इन्हें काम मिल गया। अब इनके सतीश जी के पिताजी ने इनकी शादी कराई और ये भी किस्सा थोड़ा इंटरेस्टिंग है कि सतीश जी के पिताजी ने उनके शादी के कार्ड में उनके नाम के नीचे बीएससी लिखा था। उसकी वजह ये थी कि 3 बेटों में से यही एक ऐसे बेटे थे जिन्होंने बीएससी की पढ़ाई की थी। इस वजह से पिताजी बहुत प्राउड फील करते थे कि मेरे बेटे ने बीएससी की पढ़ाई की। अब इनकी लाइफ में एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट आता है ना। टर्निंग पॉइंट ऐसा कि ये जिस जनरल इंश्योरेंस कंपनी में काम करते हैं एज अ मर्चेंट सुपरवाइज़र, वो कंपनी उन्हें एक ऑफ़र देती है। कंपनी सतीश शर्मा जी को कहती है कि क्या आप सऊदी अरेबिया में जाकर ब्रांच के मैनेजर बनेंगे? सऊदी अरेबिया में हम जो ब्रांच डालना चाहते हैं, क्या आप उसके मैनेजर बनेंगे? क्या आप उस ब्रांच को मैनेज करेंगे? और बदले में कंपनी का ऑफ़र ये था कि उनकी सैलरी बढ़ जाएगी, उन्हें एक गाड़ी मिल जाएगी, उन्हें वहाँ पे रहने के लिए घर मिल जाएगा, ऑफिस मिल जाएगा और वो पूरा ऑफिस जो है वो उनके गाइडलाइन में ग्रो होगा। और उन्होंने इस टास्क को एक्सेप्ट कर लिया, उन्होंने इस ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया और वो अपनी बीवी को लेकर अब वो सऊदी अरेबिया चले गए। वहाँ पर उन्हें उनकी सैलरी बढ़ गई, उन्हें घर मिल गया, उन्हें ऑफिस मिल गया। लेकिन ऑफिस में बैठने के बाद, है ना, ऑफिस में बैठने के बाद उन्हें यह एहसास हुआ कि अरे भाई, मैंने तो सेल्स का काम कभी ज़िंदगी में किया ही नहीं है। अब कैसे मैं इस सेल्स के काम को कर पाऊंगा? अब वो हैरान। अब चिंता यहाँ से शुरू हुई। लाइफ का टर्निंग पॉइंट तो था, लेकिन चिंता यहाँ से शुरू हुई कि भाई, इतना बड़ा अपॉर्चुनिटी तो ले लिया है, इतना बड़ा टास्क तो सर पे ले लिया है, लेकिन अब इसे करें कैसे? क्योंकि सेल्स तो आता ही नहीं, कभी ज़िंदगी में सेल्स किया ही नहीं था। तो चिंता में बैठे थे एक दिन सतीश शर्मा जी अपने ऑफिस में और अचानक उनके दिमाग में आया कि बगल के ऑफिस में जाता हूँ। और सतीश जी अपने ऑफिस से उठे और बगल के ऑफिस में गए। बगल के ऑफिस में जो उस ऑफिस के ओनर थे, उनसे जाके उन्होंने मुलाकात की और उनसे कहा कि देखिए साहब, आपके बगल के ऑफिस में मेरा भी ऑफिस है, हमारी कंपनी जनरल इंश्योरेंस के बिजनेस में है, अगर आपका कोई ना जनरल इंश्योरेंस का काम है तो आप मुझे दीजिए, मुझसे आप अपने जनरल इंश्योरेंस का काम कराइए। ऐसी उन्होंने उनसे रिक्वेस्ट की और उन्होंने सतीश शर्मा की रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया और उन्होंने कहा ठीक है, कीजिए, हमारे कंपनी के जो भी जनरल इंश्योरेंस है वो आप कीजिए। और सतीश शर्मा जी को इस तरीके से सऊदी अरेबिया में उनकी ज़िंदगी का
उनकी जिंदगी का ये पहला सेल्स था। अब हुआ ऐसा कि कुछ समय बाद जब उनकी वाइफ प्रेग्नेंट हो गई, तो क्योंकि अब वहाँ पर उनकी वाइफ को देखने वाला उनके साथ में कोई नहीं था, तो उनको अपनी वाइफ को वापस से कुवैत में भेजना पड़ा अपने माँ बाप के पास, जहाँ पर वो उसको देख सके। और कुछ समय के बाद सतीश जी को ऐसा लगा कि अब मुझे भी कुवैत चले जाना चाहिए, और सतीश जी वहाँ से कुवैत आ गए और उन्होंने अपनी कंपनी से कहा कि देखिए, अब मैंने तो आपके बिज़नेस को सेट कर दिया है, अब मैं कुवैत में ही रहना चाहता हूँ, मैं यहीं पे सेट होना चाहता हूँ। सो इस तरीके से फिर वो वापस कुवैत में आ गए। और कुवैत में आने के बाद में एक दफ़ा ऐसा हुआ कि सतीश शर्मा जी छुट्टियां मनाने के लिए अपने इंडिया में आए हुए थे, और राजस्थान जयपुर में आए हुए थे छुट्टियां मनाने के लिए, क्योंकि उनका सारा बचपन तो राजस्थान में गुजरा था। तो जब वो राजस्थान आए थे तो राजस्थान में उनकी मुलाकात एक ज्योतिषी से होती है, और ज्योतिषी उनसे कहते हैं, अब वो बहुत अच्छी नौकरी कर रहे हैं कुवैत में, छुट्टियां मनाने के लिए यहाँ आए हुए हैं, ज्योतिषी उनसे कहते हैं कि इसके बाद तू अब और जॉब नहीं कर पाएगा, इसके बाद तो तू बिजनेस ही करेगा। ये ज्योतिषी ने उनकी भविष्यवाणी की। अब ये बात उनके दिमाग में बैठ गई, और उन्होंने छुट्टियां बिताने का जब पहला कदम अपने ऑफिस में रखा, तो उन्हें बहुत ही उनके ऑफिस में जाकर उन्हें बहुत ही अनकंफर्टेबल फील हो रहा था, उन्हें ऐसा लग रहा था कि लोग जो है वहाँ के लोग उनके साथ में पॉलिटिक्स कर रहे हैं, और उन्हें वो माहौल फिर जो है ना, उन्हें मज़ा नहीं आ रहा था उसके अंदर। बीवी हैरान, पिताजी परेशान। वो बोले, अरे इतना अच्छा जॉब है तेरा, गाड़ी मिली है, घर मिला है, अच्छी तनख्वाह है, क्यों तू जॉब छोड़ना चाहता? तो घर वाले एग्री नहीं थे इस बात को, लेकिन सतीश जी ने बोला, नहीं, मैंने अब सोच लिया है। शर्मा जी ने बोला कि नहीं, अब मैंने सोच लिया है, तो मैं अब बिजनेस करूंगा। और अपनी सोच पर वो अड़े रहे, और उन्होंने एक जनरल इंश्योरेंस की कंसल्टेंसी का काम शुरू कर दिया, और धीरे धीरे उनका बिजनेस जो है बढ़ने लगा। वो कहते हैं कि माता रानी की कृपा से एक मिस्टर डिसोजा नाम से एक व्यक्ति उनके ऑफिस में आते हैं, बिना किसी अपॉइंटमेंट के उनके ऑफिस में आते हैं। और मिस्टर डिसोजा, जो कि एक अमेरिकन लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के डेवलपमेंट ऑफिसर है, सतीश जी को आकर अमेरिकन लाइफ इंश्योरेंस कंपनी की एजेंसी लेने को कहते हैं। वहाँ पर उसे यूनिट मैनेजर कहा जाता है, इंडिया में हम डेवलपमेंट ऑफिसर के नाम से जानते हैं। तो वो उन्हें उसकी एजेंसी लेने को कहते हैं, लेकिन सतीश जी उनसे कहते हैं कि भाई, मैंने तो कभी ज़िंदगी में लाइफ इंश्योरेंस बेचा नहीं है, और लाइफ इंश्योरेंस के बारे में तो मैं कुछ जानता भी नहीं। मिस्टर डिसोजा उनसे कहते हैं कि आप उसकी चिंता मत करिए, मैं आपको पूरी ट्रेनिंग दे दूंगा लाइफ इंश्योरेंस की। आप जनरल इंश्योरेंस तो बेचते हैं, उसी के साथ में आप लाइफ इंश्योरेंस को बेचना भी शुरू कीजिए। अब जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि सतीश शर्मा जी कोई भी नई अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करते हैं, तो उन्होंने इस ऑफर को एक्सेप्ट किया। और उसी दौरान जब उन्होंने इस एजेंसी को लिया, उसी दौरान अमेरिकन लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के अंदर एक कंपटीशन चल रहा था, एजेंट के बीच में कंपटीशन चल रहा था। कंपटीशन कुछ ऐसा था कि पूरे वर्ल्ड में, हर देश में जो सबसे ज़्यादा उस कंपटीशन के पीरियड के दौरान बिजनेस करेगा, हर देश में से एक जन जो उस देश में सबसे ज़्यादा बिजनेस करेगा, उस देश से एक इंसान जो है अमेरिका में उनको ट्रिप मिलेगा। ऐसा कंपटीशन चल रहा था, और नए सतीश जी आए हैं, ट्रेनिंग ली है 10 दिन की। अब इनके दिल में आया, सतीश जी के दिल में आया कि यार, मैं तो कभी अमेरिका गया नहीं हूँ, मुझे तो अमेरिका जाना है, और मैं इस कंपटीशन को जीतूंगा। ऐसा उन्होंने अपने मन में लेके आया, और इस बात को उन्होंने अपनी वाइफ से शेयर किया। और अब सतीश शर्मा जी अपने पहले कस्टमर के पास में, जिनको उन्होंने जनरल इंश्योरेंस का डील करते थे, ऐसे एक पहले कस्टमर के पास में सतीश शर्मा जी जाते हैं। सतीश शर्मा जी इनके पास में जाते हैं, और शर्मा साहब उनसे कहते हैं कि देखिए साहब, मैंने लाइफ इंश्योरेंस की नई एजेंसी ली है, तो क्या आप अपना लाइफ इंश्योरेंस मेरे थ्रू कराना चाहोगे?
अब ये साहब इनसे कहते हैं कि अरे हाँ, मैं तो सोच ही रहा था कि मुझे लाइफ इंश्योरेंस करवानी है, और अच्छी बात है कि तू आ गया मेरे पास में, अच्छी बात है कि तू मेरे पास में आ गया, और ठीक है, मुझे कोई अच्छा सा प्रपोजल बना के दे तेरे हिसाब से अपनी कंपनी में बात करके। तो सतीश शर्मा जी ने क्या किया उस दौरान, है ना, 1972-74 की बात है ये। उस दौरान, उस वक्त में सतीश शर्मा जी ने उनके लिए एक $5000 का प्रीमियम बनाया। अब सतीश शर्मा के मन में ये बात थी कि मैंने बहुत बड़ा प्रीमियम बना दिया है, कहीं साहब जो है वो नाराज ना हो जाए, क्योंकि $5000 उस वक्त एक बहुत बड़ा अमाउंट था। अब ये प्रीमियम लेकर वो उनके पास गए, ये एक ऐसा प्रपोजल बना के गए जिसके अंदर $5000 का प्रीमियम था उनका। उन्होंने मन में सोचा कि शायद कहीं ये मुझ पे नाराज ना हो जाए, इतना बड़ा प्रीमियम बनाया है। और वाकई में जब उन्होंने वो प्रीमियम उनको दिखाया, जो प्रपोजल उनको दिखाया, तो वो तो नाराज हो गए, वो नाराज हो गए उन पर। और सतीश शर्मा उनके चेहरे को देखकर समझ गए कि अब ये तो नाराज हो गए। तो सतीश शर्मा जी ने पूछा, भाई क्या हो गया सर? तो उन्होंने कहा, ये क्या $5000 का तू मेरे लिए प्रपोजल लेके आया है? ये क्या प्रपोजल लेके आया? मजाक कर रहा है क्या तू मेरे से? है ना? ये तुझे क्या लगता है कि मेरी औकात $5000 की है? सिर्फ $5000 की मेरी औकात है? ये समझता है तू मेरे बारे में? तूने तो इंसल्ट कर दी मेरी। एक काम कर, तू मेरे लिए $50000 का प्रीमियम का प्रपोजल बना के लेके आ। सतीश जी को लगा ये मेरे से मजाक तो नहीं कर रहा, हैरान थे वो, पर कस्टमर था तो उसके मजाक का रिप्लाई भी नहीं दे पाए। वो गए अपने ऑफिस में और $50000 का प्रीमियम का प्रपोजल बना के लाके दे दिया। और हुआ ऐसा कि उन्होंने $50000 का उन्हें प्रीमियम भी दे दिया। अब ये उनकी लाइफ का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट था। $25000 की कमीशन आ गई सतीश जी को। $25000 की कमीशन, एक ही पॉलिसी से, पहली पॉलिसी से $25000 की कमीशन आ गई। अब सतीश जी हैरान, मन में है कहीं ये चेक बाउंस ना कर दे। वो जाके प्रपोजल सबमिट करते हैं और चेक भी क्लियर हो जाता है, पॉलिसी बन के आ जाती है सतीश जी। अब सतीश जी की लाइफ का ये सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट रहता है। अब 50,000 के प्रीमियम के अगेंस्ट में $25,000 का इन्हें कमीशन आ जाता है। कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बहुत बढ़ जाता है। ना ही सिर्फ कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है, सोच भी बहुत बड़ी हो जाती है। और अब शुरुआत होती है बड़ी बड़ी पॉलिसीज़ की, बड़े बड़े लोगों के पास जाना चालू होता है, सिलसिला चालू होता है, बड़ी बड़ी पॉलिसीज़ आने का सिलसिला चालू होता है। सोच बड़ी हो गई थी और देखते ही देखते जब कंपटीशन का पीरियड खत्म हुआ तो पाया ये गया कि न ही सिर्फ देश में बल्कि पूरे गल्फ में सबसे ज्यादा पॉलिसी बेचने वाले बन जाते हैं मिस्टर सतीश शर्मा। सतीश शर्मा जी की बहुत वाहवाही होती है। इन्हें बहुत ही रॉयल ट्रीटमेंट के साथ में अमेरिका लेके जाया जाता है उनकी बीवी के साथ में। और अमेरिका का ट्रिप करके जब ये वापस कुवैत में आते हैं तो इनकी कंपनी इनके इस काम को देखकर उन्हें यूनिट मैनेजर की पोस्ट ऑफर करती है, यानी कि डेवलपमेंट ऑफिसर की पोस्ट ऑफर करती है। अब ये भी ऑफर जो है सतीश शर्मा जी एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये भी ऑफर सतीश शर्मा जी एक्सेप्ट कर लेते हैं। इसी दौरान गल्फ वॉर शुरू हो जाती है। इराक का कुवैत पे हमला हो जाता है और हालात जो है बहुत खराब हो जाते हैं। यहाँ तक कि लोगों की ग्रोथ का तो छोड़िए, यहाँ तक कि लोगों को अपनी जान बचाने की जान की नौबत आ जाती है, जान बचाने की नौबत आ जाती है। ऐसा खराब माहौल बन जाता है। अब ग्रोथ की तो बात बहुत दूर, लोग अपनी जान बचाने के पीछे भाग रहे हैं। और इसी दौरान सतीश शर्मा जी की वाइफ जो है वो प्रेग्नेंट थी। अब किसी तरीके से लोग जो है कुवैत से निकल के जो है अपने देश में जा रहे थे और भारत देश के एक जहाज में किसी तरह
अपनी प्रेग्नेंट वाइफ को उन्होंने बिठाया और वाइफ को जो है वो देश में भेजा, लेकिन वो वहीं पे रह गए। कोई अपॉर्चुनिटी, कोई मौका देख रहे थे, जैसा कि मैंने आपको बताया, अक्षय कुमार की एयरलिफ्ट पिक्चर जो है इसी माहौल पे बनी है और इसी माहौल में ये अटके हुए थे। किसी तरह ये एक अपने कुवैत से निकलकर किसी दूसरे गल्फ कंट्री में जाकर, वहाँ से किसी और गल्फ कंट्री में जाकर जो है बचते बचाते जो है ये अपनी फैमिली के साथ, फैमिली के दूसरे मेंबर्स के साथ ये इंडिया पहुँचते हैं और अपनी जान बचाते हैं। कुछ सालों बाद जब कुवैत में वापस लोगों का गल्फ वॉर ख़त्म हुआ और कुवैत ने जब वापस से लोगों को आने की इजाज़त दी, कुछ सालों बाद जब ये वापस कुवैत में आए तो वहाँ पर ये देखते क्या है कि हर चीज़ की तबाही हो चुकी थी, हर चीज़ की तबाही, सब कुछ खत्म हो चुका था। एवरीथिंग वॉज फिनिश्ड, हर चीज़ खत्म हो चुकी थी और अब इन्हें अपनी ज़िंदगी को फिर से ज़ीरो से शुरू करना था। तो हर जो भी आता था उनके पास में सरेंडर करने के लिए आता था, भाई ये मेरी पॉलिसी लो, मुझे कुछ पैसा जो अगर मिलता है तो दे दो। और इसी तरीके से जो है अब इस माहौल में अब जो है धीरे धीरे उन्होंने वापस से रिक्रूटमेंट का ज़ीरो से रिक्रूटमेंट का सिलसिला शुरू किया। और इसी दौरान इनकी कंपनी के प्रेसिडेंट वहाँ पे आए हुए थे और ऐसे माहौल में, ऐसे मंजर में प्रेसिडेंट ने उनसे कहा कि अब ऐसे माहौल में, ऐसे मंजर में अब आप क्या टारगेट लेना चाहोगे, अब आप क्या टारगेट रखना चाहोगे अपने लिए। और एक टारगेट प्रेसिडेंट साहब ने उनको दिया और सतीश शर्मा जी ने बोला ठीक है, आपके इस टारगेट को मैं एक्सेप्ट करता हूं, लेकिन अगले साल आपको फिर जो है मुझसे मिलने के लिए कुवैत में आना होगा। प्रेसिडेंट साहब उस टारगेट को एक्सेप्ट करते हैं और उनकी इस बात को एक्सेप्ट करते हैं और चले जाते हैं। और सतीश जी अपने काम में लग जाते हैं, कई सारे लोगों को रिक्रूट करते हैं और टीम को खड़ा करते हैं और जो टारगेट उन्होंने रखा था समय के दौरान, एक साल के पीरियड के दौरान उस टारगेट को अचीव करते हैं। और फिर प्रेसिडेंट साहब जो है कुवैत में आते हैं और उनके इस अचीवमेंट्स को देखकर अब फिर से वो उनकी पोस्ट को बढ़ा देते हैं। अब वो उन्हें टेरिटरी मैनेजर बना देते हैं। अब ये टेरिटरी मैनेजर की पोस्ट भी उनके लिए कोई छोटी अपॉर्चुनिटी नहीं थी, इट वॉज अ बिग अपॉर्चुनिटी फॉर सतीश शर्मा, एक बड़ी अपॉर्चुनिटी थी और उन्होंने इस अपॉर्चुनिटी को एक्सेप्ट किया। लेकिन प्रेसिडेंट साहब उनसे कहते हैं कि देखिए, एक टास्क मैं अब आपको और देना चाहता हूं और वो टास्क ये है कि अब तक जो भी पॉलिसीज आती है वो पॉलिसीज फॉरेनर्स की होती है, सिटीजन्स की पॉलिसी नहीं होती, मुस्लिम्स पॉलिसी नहीं करते। तो अब आपके लिए चैलेंज ये है कि मुस्लिम्स को पॉलिसी बेचनी है, सिटीजन्स को पॉलिसी बेचनी है। अब सतीश शर्मा जी के लिए चैलेंज तो बहुत बड़ा था, लेकिन उन्होंने इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया, उन्होंने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और प्रेसिडेंट साहब ने ये चैलेंज देके वहां से चले गए। और अब क्योंकि सतीश शर्मा जी ने ये चैलेंज ले लिया था, अब मुस्लिम्स को पॉलिसी बेचना लाइक इट वॉज वेरी टफ जॉब, बिकॉज उनके लिए इंश्योरेंस तो हराम है। तो अब उनके दिमाग में चल रहा था कि कैसे इस काम को किया जाए, और एक आइडिया उनके दिमाग में आया। आइडिया ये था कि बगल में एक बैंक था, उस बैंक में वो गए, उनके ब्रांच मैनेजर से, हायर पोस्ट के व्यक्ति से उन्होंने एक प्रपोजल उनके सामने रखा और वो प्रपोजल ये था कि देखिए, आप कस्टमर्स को एफडी देते हैं, फिक्स डिपॉजिट देते हैं, आरडी देते हैं, रिकरिंग डिपॉजिट देते हैं, हर महीने उनका थोड़ा थोड़ा पैसा आप फिक्स डिपॉजिट में लेते हैं, आरडी के रूप में लेते हैं। और आपके लिए आरडी लोगों से लेना एक चैलेंज है, एक कंपटीशन है, क्योंकि और बैंक्स भी यही काम कर रहे हैं। तो क्यों नहीं आप इस आरडी के साथ में हमारे इंश्योरेंस को ऐड कर दें और आप ये कहें कि थोड़ा थोड़ा पैसा डालकर आपको 10 सालों में जो पैसा मिल रहा है, अगर आज भी आपको कुछ होता है तो भी हम 10 लाख रुपए आपको दे देंगे। ये एक नया चीज था और बैंक वाले जो मैनेजर थे उनको ये बात बहुत अच्छी लगी, उनके लिए तो एक बहुत बढ़िया प्रोडक्ट बन गया था। और थोड़ा समय लगा, 5-6 महीने लगे इस चीज को इंप्लीमेंट होने में, लेकिन उस बैंक ने सतीश शर्मा जी के इस ऑफर को एक्सेप्ट किया और अपने एफडी के साथ में उनके इंश्योरेंस को ऐड कर दिया और उन्होंने अपने मार्केटिंग मैनेजर्स के थ्रू उन्होंने ये पॉलिसीज बेचना सेल किया, इंश्योरेंस के मैनेजर्स के थ्रू ये पॉलिसी बेचना सेल किया। और देखते ही देखते जो है वो बैंक के करीबन सारे ही कस्टमर के पास में
AIG कंपनी की पॉलिसी आ गई और AIG अब कुवैत में फेमस हो गई। और अब जो है फिर से प्रेसिडेंट साहब जब कुवैत में आए तो बहुत खुश हुए। उन्होंने देखा कि उनकी कंपनी जो है पूरे कुवैत में हर सिटीजन के पास में उनकी कंपनी की पॉलिसी है और यहाँ से जो सतीश शर्मा जी की ग्रोथ चालू हुई तो दिस वाज लाइक अ रॉकेट और पूरे AIG में वर्ल्ड वाइड सतीश शर्मा जी जाने लगे और इनकी विजिट बढ़ती गई। और वो कहते हैं कि इस दौरान उन्होंने पूरे वर्ल्ड में 20 बार उन्हें वर्ल्ड ट्रिप कर लिया। तो यहाँ से ये जो बैंक इंश्योरेंस की बात है वो यहाँ से सतीश शर्मा जी का ये आइडिया था जिसने बैंक इंश्योरेंस चैनल को जन्म दिया। अब वो कहते हैं कि वर्ल्ड का तो पता नहीं लेकिन गल्फ में बैंक इंश्योरेंस चैनल इन्हीं के दिमाग से, इन्हीं के आइडिया से चालू हुई। बहुत बड़ी बात थी। और इसके बाद जो सतीश शर्मा जी की लगातार ग्रोथ होती गई और सन 2017 आया। 2017 में सतीश शर्मा जी की उम्र हो गई 65 ईयर और अब इन्होंने डिसाइड किया, अब सतीश शर्मा जी ने डिसाइड किया कि मुझे और जॉब नहीं करना, काम करना है लेकिन और मुझे नौकरी नहीं करनी है और यहाँ से उन्होंने रिटायरमेंट लिया। रिटायरमेंट लेने के बाद में भी ये रुके नहीं और कुवैत में तो इन्होंने अपना इंश्योरेंस एजेंसी का काम चालू किया, इंडिया में भी इंश्योरेंस एजेंसी का काम चालू किया और दुबई में भी इंश्योरेंस एजेंसी का काम चालू किया और इस तरीके से इन्होंने एक बड़ा इंश्योरेंस का एम्पायर खड़ा कर दिया। अब दोस्तों ये कहानी सतीश जी की एक्चुअल कहानी शुरू हुई 1972 से, जहां पर उनकी एजुकेशन खत्म हुई थी और वो कुवैत में आए थे और उन्होंने टाइपराइटर का काम करना शुरू किया था और वहां से 2021 है और एक बहुत बड़ा इंश्योरेंस का एम्पायर ये खड़ा कर चुके हैं। इसके बीच में आपने देखा कि कई तरीके से जो है इन्हें अपॉर्चुनिटी मिली और कैसे इन्होंने अपॉर्चुनिटी का इस्तेमाल किया। बीच में बहुत बड़ा डाउन साइड भी आया लेकिन उस डाउन साइड से भी वो बाउंस बैक हुए और करीबन ये जो पूरा एक्सपीरियंस का सिलसिला है, ये 47 सालों का सिलसिला एक्सपीरियंस, ये एक बहुत बड़ा समंदर है। ये जो 47 साल का जो एक्सपीरियंस है ये एक बहुत बड़ा एक्सपीरियंस का समंदर है और इस समंदर से अपने ग्रोथ के एक्सपीरियंस को सतीश शर्मा जी हमारे सामने रखने वाले हैं VITV के नेशनल मेगा माइंड शो में, जो कि इस साल अक्टूबर महीने में 3 दिन का शो होने वाला है। इस 3 दिन के शो में सतीश शर्मा जी कुवैत से आने वाले हैं और अपने इस भयंकर इतने बड़े समंदर जैसे एक्सपीरियंस से हमें ग्रोथ के बारीकी नियम हमारे सामने रखेंगे। न ही सिर्फ सतीश शर्मा बल्कि 11 और स्पीकर हैं जो कि दुनिया के अलग अलग हिस्सों से आने वाले हैं और इसी तरीके से उनका जो समंदर है उसमें से ग्रोथ के सीक्रेट हमारे सामने रखेंगे। देखिए, वैसे तो इस 3 दिन के वर्चुअल शो की प्राइस जो है वो 5,000 रुपए है, लेकिन आज इसका अर्ली बर्ड ऑफर चल रहा है और इसकी प्राइस सिर्फ 2,360 रुपए में है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी को, इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी को आप मिस नहीं करना और अभी के अभी अर्ली बर्ड ऑफर में आप इस नेशनल मेगा माइंड शो को रजिस्टर कर लें। धन्यवाद।